इस गेम को गाइस बहुत सारे बड़े बड़े कंटेंट क्रिएटर्स ने ऑलरेडी खेल भी लिया है। पुराना गेम है गाइस, बट ये गेम बेस्ट गेम है। ये गेम एक्चुअली में गाइस कैसा है आई हैव नो आइडिया, बट गाइस इस गेम में मुझे डायनासोर्स देखने को मिला था एंड वो डायनासोर्स थोड़े से यार साइबर डायनासोर्स जैसे थे, ठीक है। एनीवेज चलो स्टोरी देखते हैं। Here, wear this. It belonged to my daughter. Good. Today, I speak your name, girl. But will the goddess speak it back? Guys, game ka graphic aap log dekh pa rahe ho na? Horizon Zero Dawn. Bro, graphics are insane. Normally it would be the mother who declares, if you had one. The whole village would attend, and matriarchs perform the ritual. But we are outcasts. Even so, we keep the tribe's rituals. Otherwise, we might become like the faithless old ones who turned their backs on the goddess. But their wickedness doomed them. To us, were left the splendors of creation. Beasts of air, water, earth, and steel. ये देखो गाइस, ये देख रहे हो, ये है वो गाइस, monstrosity गाइस, cyber dinosaurs, cyber monsters. ऐसा लग रहा है कि ये Ark Genesis का दुनिया है यार. It is one thing to hunt a beast, another to hunt a machine. You must be humble and respect their power. I will teach you this one day. But yahan pe guys ye cheez mere ko malum nahi pad raha hai, yahan pe original dinosaurs, original monsters kyun nahi hai? Sirf guys yaar technologically banaye hue monsters kyun hai guys? I don't know guys, but मुझे फील सा हो रहा है Hi, Matriarch Tirsa. That this game will be very good. Does she mean to forbid the ritual? ये कौन है अभी? No, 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 off your knees. It's nearly time. And yes, you may speak to me. You came to bless the naming. Have not 6 months gone by since we entrusted her to you? But we are outcasts. You by choice, and she, well... I am a High Matriarch, Rost. I bless whom I choose. Then you honor us. Yes, yes, now go and be ready to declare. Go! मतलब, क्या कर रही है यार? क्या करने को बोल रही है? ये जैसे गाइस ओ मदर दिस चाइल्ड नीड्स अ नेम बाय व्हिच टू नो हर दैट योर लव मे वार्म हर लाइफ एज द राइजिंग सन वार्म्स ऑल द अर्थ स्पीक हर नेम एलॉय ओके तो इस बच्ची का नाम है एलॉय And so her name is blessed. Stop this at once! What have you done? I've blessed the naming of a child. Stubborn woman, you call that curse a child? What did she tell you about his birth, outcast? Answer! I've done only what you asked. To raise it, yes. We said nothing of love. Enough. And you... Blessing its name like it was one of the I know my duty to them and to you. Without consultation. I'm here.
And wherever you go, I will follow. Guys, the game has been started. And इस गेम का स्टोरी लाइन काफी यार बढ़िया होगा यार. वाओ गाइस, वाओ. क्या गाइस, इस गेम का गेम प्ले आप लोगों ने देखा है? देखा हुआ है. एनीवेज, इस गेम का नाम है गाइस होराइजन जीरो डॉन. ये बच्ची तो यार थोड़ी सी बड़ी हो चुकी है. 6 years लेटर, मतलब अभी 6 years हुई है लड़की को. हर एज इज 6 years. ओके, you're quite the gatherer, aren't you, little bast? Now go and see if you can find some more. Hmm? थोड़ा सा गेम को समझ रहा हूं मैं. Well done, that's a good boy. Children, come with me. Oh. तो एलोय को मतलब She's an outcast. ओहो यार, मेरे को दुख महसूस हो रहा है यार. There. मतलब पॉज करते गाइस, वो जब छोटा बच्चा आया अपने माँ के पास और ऐसे बेरीज दिए, तो मम्मी ने क्या बोला? यू आर ए गुड बॉय, ऐसे करके कुछ बोला था ना. ये चुप चुप के देख रही थी बिकॉज शी हैज नो मदर, राइट? तो ये भी यार फल ऐसे लेकर के आई और उस औरत को दी. एंड फिर उस औरत ने बोला कि यार चलो यार बच्चों, इधर से चलते हैं, ये यार बाहर की लड़की है. Come on. यार ऐसा मत करो यार. छोटी सी है यार, एटलीस्ट बच्चों के साथ ऐसा मत किया करो यार. Oh shit. बच्चों के साथ ऐसा कौन करता है यार? आउटकास्ट वाउटकास्ट कर रहे हो यार. ये बच्ची ही एक महान योद्धा बनेगी गाइस, इस दुनिया का एक महान योद्धा. Down here, Rost. Rost. Shit, गाइस, ये लड़की तो गिर चुकी है यार. He won't hear me. अब क्या होगा गाइस, ये लड़की भी खो चुकी है क्या? Oh shit, guys, तो अब मुझे इधर से खेलना पड़ेगा. यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हो बहुत सारे चूहे हैं. अब मुझे जाना किस तरफ है? Go into the cave. ये तो cave है ही नहीं. Okay, ये cave है. Actually, guys, आज मेरा तबीयत इतना ठीक नहीं है, ठीक है? तो इसलिए यार आप लोग मेरा आवाज़ सुन पा रहे हो ना यार. मेरा नाक बहुत आवाज़ कर रहा है यार. नाक में पानी घुस गया है. एक मिनट, अब क्राउच डाउन होकर के जाना पड़ेगा. ओके ओके, दिस मस्ट बी अ रूइन ऑफ द मेटल वर्ल्ड. क्या? वन ऑफ द ओल्ड प्लेसेस. रूइन ऑफ द मेटल वर्ल्ड. अच्छा गाइस, अब मेरे को समझ में आ रहा है. तो इस दुनिया का नाम मेटल वर्ल्ड है क्या? तो मुझे यहाँ पर जाना पड़ेगा. Rost said never go in places like this. Shit guys. But I have to find a way out. तो इस बच्ची की पिता ने, वो पिता था कि नहीं पता नहीं, फादर ने ये बोला था कि ऐसे जगह में मत आया करो यार एलॉय, ये जगह बहुत ज़्यादा खतरनाक है. बट हमें तो इधर से निकलना पड़ेगा बिकॉज वी आर स्टक. तो यस, लेट्स गो. मैं तो निकल ही चुका हूँ शायद से. अब कहाँ पे जाना पड़ेगा मैन? ओके, ऊपर की तरफ एक जगह है. ओह शिट, देयर इज समथिंग अप अहेड. मतलब व्हाट्स दैट? ए डेड पर्सन. कहाँ पे? ओह यस, रियली यार गाइस, यहाँ पे तो एक मरा हुआ इंसान है यार. इंस्पेक्ट. ये भाई, ये क्या चीज है जो ग्लो कर रहा है? प्लीज मन निकालो, कुछ भयानक चीज होगा. कुछ ना कुछ तो भयानक चीज होगा, ऐसा मेरे को फील हो रहा है. ये लगा लेगी क्या? इसी यार
कान वाले डिवाइस में, कान वाला नहीं, यहाँ पे लगाते हैं ऑलमोस्ट कान के ऊपर, इस डिवाइस में कुछ ना कुछ तो पावर होगा। यस गाइस, दिस डिवाइस हैज सम पावर्स गाइस। जैसे ये डिवाइस लगाया, इस बच्ची को कुछ दिखने लग गया। शी इज एबल टू सी सम थिंग्स एवरीवेयर, जो कि नॉर्मल आंख देख ही नहीं सकता है। एग्जामाइन द स्ट्रेंज, ओके ये हो गया। अब वी दबाते ही कुछ, वी दबाते ही गाइस आसपास के मैं लाइटों को देख पाऊंगा। एनीवेज गाइस, ये सब क्या चीजें हैं यार। आई थिंक गाइस इस डिवाइस में कुछ खास है जो कि दिखा देते हैं अनसीन ऑब्जेक्ट्स को। A metal door. Closed. Maybe this device I found can help. हाँ, ये डिवाइस ही कुछ हेल्प करेगा शायद से। ओके। How do I get it open? How do I get it open? Use the device to scan the room. Electromagnetic security mechanism with standard holographic UI. Blast door heavily shielded, seal integrity maintained. Hashtag 9. ये क्या है पता नहीं मैन। More lights. A shape. It's connected to the door somehow. एक मिनट गाइस, यहाँ पे कुछ है। एंड ये जो चीज़ है ये ना डोर के साथ कनेक्टेड है। यस, ये वाला चीज़। तो अगर इसमें कुछ करेंगे मे बी वो दरवाज़ा खोलेगा। लेट्स फाइंड आउट। नो नो नो, नॉट दिस वन, आई थिंक दिस इज द वन। यू टू टर्न हॉलो लोकर क्लॉकवाइज। ओ भाई, ये खुल गया क्या? अब यहां पे कुछ करना पड़ेगा। एक मिनट, अच्छा तो मे बी गाइस अब मैं इस दरवाजे को खोल पाऊंगा। यस, वाओ, बट नाउ इस साइड जाना पड़ेगा। ओके, नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे भी कुछ कर ही लेना पड़ेगा मैन। वो क्या है? नीचे की तरफ तो मैं आ गया हूँ गाइस। एंड यहाँ पे आप स्कैन करते हैं, यहाँ पे ही कुछ करना पड़ेगा। चलो आगे की तरफ निकलते हैं। What's that? यहाँ पे तो और एक डेड बॉडी है ना। हाँ यार, It's got a device, like the one I found. Scan the device, okay. Oh, ऐसे करते हैं scan. Pointed this way? It's the best I can do. He's right behind you. Hi. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Look, Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Show me again. I can do. He's right behind you. ये लड़की ये सब चीजें देख करके बहुत ज्यादा खुश हो रही है यार। Because इस लड़की को भी चाहिए था यार पेरेंट्स सपोर्ट चाहिए था। एंड जब ये लड़की देखती है कि यार मतलब पापा ऐसे विश कर रहे हैं, पापा मम्मी हैं, ये सब चीजें देख करके ही ये लड़की कुछ महसूस कर लेती है अपने आप में। Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right? Sure we can. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. Wow. Anyways, let's go here. ये तो दरवाजा खुला हुआ है, मे बी आई कैन, हाँ ऐसे जा पाऊंगा।
लेकिन मैं बहुत अंदर की तरफ आ गया हूँ। अब मुझे जो करना पड़ेगा संभाल के करना पड़ेगा। Why did they die here? What happened to them? Okay. He found me. Ross found me. पापा ने ढूंढ लिया यार फाइनली। Oh, mother be praised. Come, girl. Take my hand. You don't belong down there. Come. Such places are forbidden, Aloy. I fell in. They are of the metal world. What is that on your face? Nothing. Did you find it down there? No. Give it to me. No. Aloy, such things are dangerous. No! Survive in the wild. Come, Aloy. अब शिकार करना सिखाएगा। Starting tomorrow, okay. You will learn to hunt. A very good morning, guys. अब पापा अपने बच्ची को सिखाएगी कि कैसे करते hunt, ठीक है? एंड जैसे कि देख पा रहे हो गाइस, एलोय कुछ कर रही है। एलोय के पास ये डिवाइस है ना, तो एलोय चीजों को देख पा रही है। What do they mean? Take your bow. Bow. What a wow. Bow? And enough muttering to that plaything. We descend to the valley now. Follow. ये डिवाइस सब चीजों को रिकॉग्नाइज कर लेता है। वाओ, दिस इज ओपी मैन। द वाइल्ड्स कैन बी डेंजरस एलोय, यू विल नीड टू स्टे क्लोज एंड डू एज आई से। आई नो। नाउ यू आर स्टिल स्क्रैच्ड अप फ्रॉम दैट फॉल यू टुक यस्टरडे, सो लेट्स स्टार्ट देयर। टेक दिस मेडिसिन पाउच, आई विल शो यू हाउ टू फिल इट। See this plant over here. Okay. Chalo guys, hunting salve brush. Come, gather its berries in your pouch. Good. Now eat the berries. अच्छा इन berries को खाने से मैं भी guys halberd है ना? They may taste bitter. Okay. But they can save your life. Always keep your pouch full of medicinal berries, flowers, and plants. Okay. Where are we? This valley is just a part of All Mother's embrace. Embrace. The Nora tribe watches these lands and keeps out the most dangerous machines, usually. Further down river, we'll find a herd of machines, and I will teach you how to hunt. Are they dangerous? All machines are dangerous, Aloy. Their power must be respected. But I will be beside you. Machines ko hunt karna padega, yani guys, cyborg jaise dikhne wale dinosaurs ko hunt karna padega. Crouch, follow me under the tall grass. Oh shit guys, is machine ne mere ko dekh liya yaar. Ye machine hai kya? Iska naam hai Watcher. Okay. हमें अब छिपना पड़ेगा। Stay close, girl. There. Now stay low. Little one. No, Aloy. Such machines are called watchers. You must learn to avoid their gaze. तो ये चीज तो मुझे मालूम पड़ ही गया। मेरे पास ये डिवाइस है ना? मैंने बोला था ना कि ये वॉचर है। Stay still. Wait for it to pass. बाप रे गाइस, ये तो खतरनाक है यार। Now keep low and
and follow me across the trail to that tall grass. Let's go. Oh, another one. Let it pass. Another one, let it pass. Chal gaye, papa. Come back this way. Okay. The slower you move, the quieter you'll be. And crouched walking is quieter than upright. मुझे इतना स्लो तरीके से जाना एकदम पसंद नहीं है यार, बस जाना तो पड़ेगा ही। Wait for it. यहाँ पे और भी वॉचर्स हैं यार। That's the last of them. Let's move on. Okay, let's go. You did well. They didn't see or hear you. Now stay close. That herd should be just ahead. Okay. ये देख रहे, ये कौन है? ओ बाप रे, ये कैसे चढ़ गया यार? क्रिश की तरह चढ़ गया। Ignore him. But why is he up there? बाप रे गाइस, ये जो भी है काफी खतरनाक है। He's smiling at us. Tab, get back where you belong. Tab, where are you? Ignore him. We are outcasts and he is of the tribe. Maybe he doesn't like the tribe. And he is a fool. Come now, let's find that herd. Follow. एक मिनट गाइस, यहाँ पे कुछ था जो कि मैं गैदर कर सकता हूँ। There, see them? These are called striders. Ha! Get! ये striders तो गाइस घोड़े जैसे प्राणी हैं यार। Why'd you chase them off? To show you how some machines startle easily if they detect you and run away. They're best approached by stealth. ये सब क्या चीज़ है? अच्छा। We'll catch up with them further down the valley. यहाँ पे plans के information मेरे को दिखाई दे रहे हैं। Now, I want you to find some rocks that fit the cup of your hand. Why? Do as I say, Aloy, and gather the rocks. Rocks मैंने गैदर कर ही लिया है। Those will do. Follow. Let's go. मुझे लेके कहाँ जा रही है ये? यहाँ पे तो एक वल्चर जैसा मेरे को एक प्राणी दिखाई दे रहा है जो कि एक साइबॉर्ग नहीं है, ठीक है? All right. It's time to throw some rocks. But rocks can't hurt machines, right? No, but they can distract them, draw them into traps. Like that watcher over there. It must be dealt with, or it will warn the herd and send them running before we get in range. Warn them? How? The machines speak to each other, Aloy, unless they are first silenced. Now you stay here on the ridge. On my signal, throw rocks and draw the watcher over to me. Wait for my signal. अब मुझे पत्थर फेंकना पड़ेगा यार। F to aim. Aloy, throw a rock near me. Okay. मैंने रॉक थ्रो तो करा। और इस वॉचर को मार दिया यार, क्या बढ़िया तरीके से मारा यार। होय, दिस वाज ओपी मैन। देयर, कम गर्ल, इट्स सेफ नाउ। मुझे भी एक वॉचर को मारना पड़ेगा क्या ऐसे? Harvest the kill so I can teach you how to make arrows. डायनासोर को मारने के बाद मुझे देखना पड़ेगा इस डायनासोर के पास क्या है। ये क्या है? मेटल शर्ट्स और कुछ मिला गाइस स्पार्कर करके। Gather stalks of ridgewood from the plants over there. अब मुझे वुड भी कलेक्ट करना पड़ेगा क्या? ओके okay.
यहाँ पे भी वुड है। Use the stalks as arrow shafts and metal shards for arrowheads. अच्छा, guys, इस गेम में मैं वेपन बना सकता हूँ क्या? This is cool. तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा? अच्छा, craft. बन के रेडी हो चुका है। You'll never run out of arrows if you know how to craft what you need. Done. Let's put those arrows to use. Follow. अब डेफिनेटली गाइस मुझे किसी एक डायनासोर को मारना पड़ेगा, क्योंकि अभी जस्ट पापा ने बोला कि यार लेट्स पुट दोस एरोज इन टू वर्क, मतलब शायद से मुझे इस घोड़े को मारना पड़ेगा। हियर स्टे लो इन द ग्रास एंड बी क्वाइट। इट्स टाइम टू मेक योर फर्स्ट किल एलाइन स्ट्राइडर। One of the weaker machines. But even a weak machine can kill a hunter if she's careless. ये weak machines है guys. But still. Its hide is thick. ये ताकतवर होगा मैं. Spots where it is vulnerable, like its eye. And you guess another. Yes. अब मैं scan करूँगा तो Strider के बारे में मैं जान पाऊँगा. Strider body. तो weak parts में भी guys इसका eye है. What the hell is this weakness? ओके, तो ये वीक पार्ट है क्या? ओके, इट्स हैड इट्स स्टिल ऑन इट्स बैक। इज दैट अ वीकनेस? यस। हाउ डिड यू गेस दैट? द डिवाइस, इट शोड मी दैट प्लेथिंग। स्टॉप प्लेइंग गेम्स नाउ, टेक डाउन दैट स्ट्राइडर, टारगेट द आई और द कैनिस्टर। And if it charges, मैं कैनिस्टर पे यार एम करूंगा, ठीक है? आई विल डेफिनेटली एम टू दिस कैनिस्टर एंड देन इसको मारेंगे। अगेन मर जा यार। गाइस मार दिया। वाओ, देख रहे हो ये मशीन तो बढ़िया है यार। अब इसके पास मुझे क्या मिलेगा? मेटल शर्ट्स और ये स्पार्क। यू डिड वेल टुडे बट यू हैव मच टू लर्न। टुमारो वी ट्रेन अगेन। What was that? That boy. The one running the brave trails. Follow Eloy. Quick. Oh shit guys, kuch na kuch to hone wala hai. Kisi ka chillane ka awaaz sunai diya mere ko abhi just. And shayad se us ladke ko bachana padega abhi. Let's go. Oh bhai sahab. उस लड़के को किसी मशीन ने पकड़ लिया क्या गाइस? आई डोंट नो, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है भाई। यस, कुछ भी हो सकता है। बट मेरे कान में जो मशीन लगा है वो काफी बढ़िया चीज है, वो मेरे को बता देगा कि कहाँ पे क्या करना है। ओह शिट गाइस, ये तो गिरने वाला है यार, तो इसको बचाना पड़ेगा। अभी स्ट्राइडर्स अटैक करेंगे क्या? ओह नो, मुझे लग रहा है कि ये स्ट्राइडर्स अटैक करने वाले हैं। I can do nothing. It's only a matter of time before the machines find that boy and kick him to death. But Eloy बचाएगी। It'll cause a stampede. See the paths they take. Stop telling stories. I'm not. I can sneak through. You will not. इस लड़की को कुछ पार्ट दिखाई दिया यार। Hey, boy. Oh shit, guys. Alright, let's go. अब मैं बचूंगा कैसे? Oh.
देख रहे हो? तो इस पाथ में ना, इस पाथ में वॉचर चलते हैं, तो अब मुझे वॉचर के इस पाथ से जैसे तैसे करके भागना पड़ेगा। इसने मेरे को देखा नहीं अभी तक, एंड ये मेरे को देखेगा भी नहीं। जाने देते हैं इसको। वॉचर के पाथ में नहीं आना है, ठीक है? अगर इसके पाथ में आ जाऊंगा तो वो मेरे को डिटेक्ट कर लेगा। मैं घोड़ों के पाथ भी डिटेक्ट कर सकता हूँ क्या? नहीं, यहाँ पे और एक वॉचर है। शिट यार, एक वॉचर ने मेरे को देख लिया। ओह, मेरे को मार भी दिया यार। धीरे धीरे करके जाना पड़ेगा। उल्टा पुल्टा चीज करूंगा तो मर जाऊंगा, ठीक है? सो यस, धीरे धीरे करके जाना ही पड़ेगा। यहाँ पर लास्ट एक वॉचर है, तो इसका ट्राई करिए अभी। मैं यार सेलेक्ट कर लेता हूँ, बट मुझे तो पानी से होकर के जाना पड़ेगा ना ब्रो। अब तो मैं क्या, इस वॉचर को एक बार जाने देता हूँ एंड देन गैस में जाऊंगा, ठीक है? लड़का कहाँ पे है? मैन यहाँ पे है गाइस, वो लड़का। वॉचर ने मेरे को देख लिया क्या? शिट, नहीं नहीं नहीं, कितने सारे वॉचर्स हैं गाइस यहाँ पे। मेरे को देख वेख लिया क्या गाइस? मैं तो हिल नहीं रहा हूं, ठीक है? एनीवेज गाइस, लेट्स गो। अगर मैं इसके ट्रैक में आ जाऊंगा तो क्या होगा? वो कुछ भी नहीं होगा यार। ओ, मैं भी, इसने मेरे को देख लिया। मैं गाइस लड़के के पास ऑलमोस्ट पहुंच ही गया हूं। ये है वो लड़का, तो इसके पास अभी चलो चलो, लेट्स गो लेट्स गो लेट्स गो। ओके, आई एम हियर, आई एम हियर एंड नाउ आई कैन सेव दिस गाय। इसका नाम टैब है यार। चलो इसके साथ बात करते हैं। Hey. What? How is this? अब इसको बचा करके भी लेके जाना पड़ेगा क्या? ओह शिट, आप गाइस वापस से मुझे यार मुड़ के भी जाना पड़ेगा। मैन इसका ट्रैक एरिया ये है, तो मुझे इस तरफ से जाना पड़ेगा। एंड मुझे बहुत दूर जाना पड़ेगा यार। एंड वो रहे मेरे पापा, है ना? ह्यूमन रोस्ट। Come here, come here, jaldi se, jaldi se. How are you doing this? Okay, silence, silence, silence. Watcher ko malum nahi padna chahiye. Anyways, come here. I think guys, main isko bacha lunga yaar, kyunki almost main, are ruk ja yaar, how is this possible? How are you doing? Ye sab pooch rahe hain yaar. Batayenge, filhal current situation bahut zyada khatarnak sa hai. So, yes, यार अब सब कुछ आंसर मिल जाएगा तेरे को।
Wait. Oh, Mother, bless that girl. Bless you both. Boy! She saved me. I just wanted... Boy! Seal your lips. They are outcasts, both. And she is motherless. Come now. Back to Mother's heart. इसको मार रहा है यार. That boy should not have spoken to us. It's against tribal law. We'll go home now. इन लोग को यार बाहर का क्यों करा दिया यार? ह्यूमैनिटी नाम का कोई चीज ही नहीं है यार. ह्यूमैनिटी नाम का कोई चीज है ही नहीं यार. बेचारी लड़की. Seal your lips, boy. Seal your lips. ऐसे करके बोल रहे हैं. अब ये कोई पत्थर मारने की कोशिश. ओ, कोशिश नहीं, लगा ही दिया यार पत्थर. Stay away, no mother. Oh shit, ये लड़का. वो. ये लड़का तो बहुत बदमाश है यार. अब रुको. अब मुझे चॉइस दिया गया है. इधर मैं उसको मार सकता हूँ. ड्रॉप योर रॉक. नॉक द रॉक. नो, मैं इसके माथे पे ही मारूंगा ब्रो. पत्थर का जवाब पत्थर से. समझे ना ब्रो? बट पापा ने रोक लिया. रोस ने रोक लिया. मारना तो पड़ेगा ब्रो, क्योंकि मेरे सिर पे मार करके फोड़ दिया यार. इतनी सी लड़की है मैन. बच्चों के बीच भी ऐसा नहीं होना चाहिए यार. Bleeding. Let me have a look. बेचारी. Here. Hold still. I'll get it. Why? Why am I an outcast? Aloy, this is not the time. Who was my mother? Aloy, I've told you before, that's not for us to know. You were just a newborn when the matriarchs brought you to me. So the matriarchs, they know? It's not so simple. But they Aloy know? को जानना है कि ये आउटकास्ट क्यों हैं, बाहर की क्यों हैं यार. We are outcasts. So how do I make them tell me? The matriarchs? There is a way, perhaps. So tell me. It would be dangerous. How? It would take years of training. I don't care. How do I do it? Tell me. The proving. The tribe's rite of passage held every year. Those who pass become braves. But to the one who wins, the matriarchs grant a boon. A boon? Yes, whatever the winner wants. Oh, wow. Then I'll do it. मतलब शायद से एक कंपटीशन जीतना पड़ेगा, फिर एक मैट्रियक करके कोई तो है जो एक विश देगा कि जो चाहिए तू वो ले सकता है. ठीक है, तो अभी उसके लिए लेकिन यार बहुत ट्रेनिंग करना पड़ेगा. जैसे कि देख पा रहे हो, योर ट्रेनिंग विल बी हार्ड एंड इट विल टेक इयर्स. फॉलो. हो, ये लड़की कितनी क्यूट है यार. सो क्यूट. After lots and lots of practice, जैसे कि देख पा रहे हो, बहुत ज़्यादा practice चल रही है. Watch her, oh shit. मैं शायद से वाचर को मारना भी सीख जाऊंगा यार. ओह वाव, नाउ शी कैन क्रैम रॉक्स एज वेल. कर सकते हो. यस, ये
इसने कर लिया यार। मजा तो आने वाला है ब्रो। ओह अब ये जंप कर गई, अब शायद से ये बड़ी हो जाएगी, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है। देख रहे हो एलॉय हैज ग्रोन अप। गाइस मजा आने वाला है। अब गाइस ये गेम हो चुका है शुरू। जैसे देख पा रहे हो एलॉय अब बहुत बिंदास तरीके से कहीं पे भी छड़ लेती है। वो क्या मार रही है यार वॉचर्स को। ओ बॉय ये क्या मार रही है यार। होली शिट। वाओ शी हैज ग्रोन अप। Rost? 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 अब ये रॉस कहाँ पे चला गया? Where is he? थोड़ा सा God of War वाला फीलिंग दे रहा है यार मेरे को। चलो गाइस आगे की स्टोरी में क्या होगा We will know in the next episode, ठीक है? बाकी ये गेम मेरे को काफी अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है? एंड आज थोड़ा सा यार नाक बह रहा था, इसलिए यार बीच बीच में थोड़ा सा ऐसे ऐसा करके भी मैं रिकॉर्ड कर रहा था। आई एम सो सॉरी गाइस। एंड ये रहे गाइस आज के शाउट आउट्स, ठीक है? आप लोग भी कमेंट करो, मैं आप सारे भाइयों का कमेंट भी ऐसे शाउट आउट देने वाला हूँ। एंड लव यू गाइस, टेक केयर, सायोनारा, लॉट्स ऑफ लव टू यू गाइस, कीप सपोर्टिंग। Peace out.